गाइस आज सुबह सुबह मैं जॉगिंग पे जा रहा था एंड मैं सामने की तरफ देखता हूँ तो मुझे दिखाई पड़ता है यहाँ पर पुलिस वालों ने आगे से जो रास्ता बंद कर रखा है। और गाइस मैं थोड़ा सा आगे जाकर देखता हूँ तो मुझे दिखाई पड़ता है यहाँ पर तो बस और ट्रक के बीच में काफी खतरनाक एक्सीडेंट हो रखा है। लेकिन गाइस तभी मैं अचानक से क्या देखता हूँ कि दोस्तों यहाँ पर कुछ पुलिस वाले मिलकर इस ट्रक को खोलने का ट्राई कर रहे हैं। इसका मतलब गाइस इसके अंदर कोई जरूर तगड़ी कार होगी। तो गाइस अब मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इस ट्रक को फटाफट से चोरी कर लिया जाए। बाकी आप लोग तब तक वीडियो को लाइक बटन दबा दो एंड अब मैं अपनी गन निकालकर सारे पुलिस वालों को खत्म करने लगता हूँ। और यहाँ पर 10 मिनट के अंदर ही मैंने सारे पुलिस वालों को निपटा दिया है। और गाइस अब मैंने इस ट्रक पे स्टिकी बम लगाना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पर भाई मैंने कर दिया इसको ब्लास्ट। एंड गाइस इसके अंदर से तो एक काफी खतरनाक इंडियन कार निकली है। अब गाइस जिसको भी इस इंडियन गाड़ी का नाम पता है वो कमेंट में नाम लिखकर ये वाली मुझको